أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم صدق الله العظيم إن آيات كلاسيك وراثت دراستك مسائل بين वलकुम नस्फ़ मा तरक और तुम्हारे लिए आधा है उसमें से मा तरक अजवाज को जो तुम्हारी बीवियाँ वलद अगर उनके औलाद ना हो यानी बीवी फौत हो गई और औलाद कोई नहीं थी तो बीवी का आधा हिस्सा खामिद को मिलेगा यानी आधा हिस्सा खामिद को बाकी उसके भाई वगैरह है जो फिर इनका ना लहुन न वलादलक उमरगो उम रखना और अगर औलाद हो यानी मियाँ बीवी की औलाद है फिर बीवी फौत होगी तो फिर खामिद को चौथा हिस्सा मिलेगा मिम मत रखना जो कुछ बीवियाँ छोड़ें मसीत ही यूसी न बिह उ बाद वसीयत करने के और उसकी कर्ज़ की अदायगी के यानी बीविफौत हुई है अगर कुछ वसीयत की है उसने तो तिहाई माल में से वसीयत निकाली जाएगी और अगर उस पर कर्ज़ है तो कर्ज भी अदा किया जाएगा उसके बाद जो बचेगा विरासत तकसीम होगी औलाद भी मौजूद है तो औलाद को तो मिलेगा लद्द करी में दिल उनसे ही यानी लड़कों को दोहरा और लड़कियों को सिंगल और खामिंद को चौथा हिस्सा मिलेगा अगर औलाद है तो अपनी बीवी की मराश में से चौथा हिस्सा अगर औलाद औलाद ना हो तो खामिंद को आधा हिस्सा मिले आगे फरमाया में वाहन रुबो दरक तुम इल् यकुम वलद अगर खामिद बहुत हो जाए और औलाद कोई नहीं तो खामिंद के चौथे हिस्से की मालिक बनेगी उसकी बीवी इन खामिंदौत हुआ औलाद नहीं है चो तो चौथाई हिस्सा बीवी को मिलेगा बाकी उसके बहन भाई जो भी अजीज़ वारिब है फिर इनका नलकुम वन और अगर औलाद हो खामिंदौत हुआ औलाद मौजूद है तो फल न सोमो तो बीवियों को आठवा हिस्सा यानी एक बीवी है तो आठवां हिस्सा ज़्यादा बीवियाँ हैं तो सब यानी आठवां हिस्सा सब पर तकसीम होगा मिम्मा तरक तुम जो कुछ तुम छोड़ कर गए हो मिम्बाद वसीयत दो सो नबी उदेन ये वसीयत की अदायगी के बाद और कर्ज की अदायगी के बाद ये बार बार एक मसला बयान होता है उसके बाद अल्लाह फरमाते हैं कि वसीयत और कर्ज़ की अदायगी के बाद तो ये बार बार इसलिए कहा जा रहा है कि भाई ऐसा ना हो कि मरने वाला वसीयत कर गया है तो उसकी वसीयत को ना किया जाए और खुद ही खा लिया जाए और इसी तरह कर्ज की अदायगी भी बार बार कहा जा रहा है भी कर्ज़ की अदायगी के बाद विरासत से तकसीम होगी अगर मरने वाला कर्ज़ छोड़ कर मरा है पहले उसका कर्ज़ है क्योंकि जब तक कर्ज़ नहीं है तो उसकी बख्शिश नहीं है इसका कर्ज़ अदा नहीं किया गया अगला मसला है वे इम्कान रजुल यूँ रसो का अगर कोई आदमी ऐसा फौत हुआ है कि उसका कोई भी नहीं है यानी मरने वाले का कोई रिश्तेदार ना बीवी ना बच्चा ना माँ बाप अभी मरातुन या औरत ऐसी फौत हुई है तो उसका यानी ना माँ मा बाप हैं और ना ही औलाद है ना ना बीवी ना, ना ख़ाम वलु अखुन औ अख्तुन यानी उसके एक भाई या एक बहन है अखियाफी माँ शरीक यानी बाप शरीक नहीं है माँ की तरफ़ से उसकी एक एक भाई है या एक बहन है तो फलिकल वाहिद मेन मसद तो इन में से हर एक को छठा हिस्सा मिलेगा और अगर सगे बहन भाई हों तो फिर वो वारिस होंगे जैसे औलाद वारिस होगी होती है यानी बहनों को आधा हिस्सा और भाइयों को पूरा हिस्सा लेकिन अगर सगे बहन भाई नहीं बल्कि माँ शरीक यानी बाप की तरफ से नहीं है माँ की तरफ से हैं उनको अखियाफी बहन भाई कहा जाता है तो उनको अगर एक बहन और एक भाई है तो उन दोनों को छठा छठा हिस्सा मिलेगा छः पे तकसीम किया जाएगा फिर एक एक हिस्सा उनको दे दिया जाएगा फिर इनका अक्सर मतलब और अगर अखियाफी बहन भाई यानी जो माँ शरीक हैं दो से ज़्यादा है, तो फहम फोम से, तो वो शरीक होंगे सुलुस माल मानी सुलुस माल माल के तीन हिस्से पर तकसीम किया जाएगा तीसरा हिस्सा उनको दे दिया जाएगा और बाकी आसबात मद वसीती यूा बिहाद्दीन यहाँ भी वही मशा है कि वसीयत की अदायगी के बाद जो वसीयत की गई है और कर्ज़ की अदायगी के बाद गैर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा यानी जो जितने भी विरासत पीछे तकसीम के किसी जो हिस्से मुकर हैं पूरा दिया जाए किसी के को नुकसान ना दिया जाए वसीयत अमिन अल्लाह ये अल्लाह ताला की तरफ से वसीयत है वह हलीम और अल्लाह ताला जानने वाले हैं और बहुत बुरदबार हैं ये नायात का लफ्स तर्जम है तो यहाँ यानी तमाम के हिस्से बयान हुए हैं विरासत के शुरू से यानी शुरू रुकू में से लेकर आखिर तक सब के हिस्से बयान हो गए सब के हिस्से मुकर कर दिए ताला ने तो कल जो बयान हुए थे यूसीकमल हफी उलाद कम उन से तो अल्लाह ताला वसीयत करता है तुम्हारी औलाद के बारे में कि वो औलाद की तकसीम ऐसे होगी कि मर्द का दो दो हिस्से और औरत का एक हिस्सा तो यानी पहला मसला सबसे पहला मसला जो बयान होगा वो ये था कि कोई आदमी फौत हुआ उसकी सिर्फ औलाद है ना उसके माँ बाप हैं ना बीवी है तो औलाद को कितना मिलेगा कि यानी औरतों को बेटियों को आधा हिस्सा और मर्दों को पूरा हिस्सा मिसाल के तौर पर एक बेटी और एक बेटा छोड़ा तीन लाख उसने पैसे छोड़े तो एक लाख बेटी को और दो लाख बेटे को दो बेटियाँ दो बेटे हैं और उसने छ लाख छोड़ा है तो दो दो लाख बेटों को और एक एक लाख बेटियों को तो ये औलाद में तकसीम है और अगर सिर्फ बेटियां हैं किसी के यानी बेटा नहीं है बेटियां हैं अब बेटियां दो या दो से ज़्यादा हैं तो उनको दो सुलूस मिलेगा माल को तीन पे तकसीम किया जाएगा तो यानी तीन लाख हैं दो बेटियां हैं तो एक एक लाख उनको दे दिया जाएगा तीन लाख माल छोड़ा है और एक लाख उसके आशाबात में तायों में तकसीम होगा आगे फरमाया फिर इनको न अगर सिर्फ़ एक ही बेटी है यानी इनका अन वाहिदतन कोई आदमी फोत हुआ उसकी सिर्फ एक बेटी न बीवी है और न माँ बाप हैं तो फिर बेटी को आधा हिस्सा मिलेगा मेराश में से कुल मराश में से आधा हिस्सा मिलेगा और बाकी तकसीम होगा अगली मराश है वालदेन के लिए यानी अगर वालदे को मरने वाला बहुत हुआ उसके वालदे मौजूद हैं तो वालदे को कितना हिस्सा मिलेगा अब देखा जाएगा जो मरने वाला है उसके बीवी बच्चे हैं या नहीं हैं अगर मरने वाले के बीवी बच्चे मौजूद हैं तो वालदान को हर एक को उनमें से छटा छटा हिस्सा मिलेगा यानी छः पे तकसीम किया जाएगा माल को जैसे छः लाख है तो एक, एक लाख एक लाख बाप को और एक लाख माँ को बाकी जो चार लाख है वो औलाद में और बीवियों में तकसीम होगा अगला मसला है अगर औलाद नहीं है यानी कोई फ़ौत होने वाला फौत होगा ना हो ना उसकी औलाद है ना बीवी है जैसे कुमारा था या शादी हुई थी बीवी फौत हो गई अब सिर्फ़ वालदेन हैं तो अब देखा जाएगा कि उसके बहन भाई हैं या नहीं अगर बहन भाई भी नहीं है सिर्फ इकलौता बच्चा था और वो फौत हो गया माल छोड़ कर गया माँ बाप मौजूद हैं तो माँ को कुल माल का तीस माल को तीन हिस्सों में तकसीम किया जाएगा दो हिस्से बाप को मिलेंगे और एक हिस्सा माँ को मिलेगा और अगर उसके बहन भाई भी मौजूद हैं फौत होने वाला फौत हुआ और उसकी यानी शादी नहीं हुई थी ये शादी हुई थी लेकिन बीवी नहीं थी हो गई ये जैसे भी माल छोड़कर मरा है उसके माँ बाप हैं और बहन भाई भी हैं तो अब माँ को छठा हिस्सा मिलेगा और बाकी सारा बाप को मिलेगा इन बहन भाइयों को मिलेगा तो नहीं लेकिन ये बहन भाइयों की मौजूदगी माँ को तीसरे हिस्से से छठे हिस्से पे ले आएगी क्योंकि अब बाप को ज़्यादा मिलेगा इसलिए कि बाप ही ने वो भाइयों की परवरिश करनी है उसके मरने वाले के भाइयों तो इस एतबार से माँ को छठा हिस्सा और बाकी सारा बाप को मिल जाएगा अब एक मसला यहाँ ये बयान हुआ था आबा उकुम अबना अकुम लादरू नय्यम अकरबलकम नफ़ा कि तुम्हारे यानी बाप भी विरासत में शरीक होंगे बेटे भी अब चूँकि हिस्से मुकर हो चुके तो विरासत की तकसीम के वक़्त ये है यानी बात ना उठाई जाए कि भाई फ़लाँ बेटा तो बहुत उसने माँ बाप की खिदमत की और फलाँ बेटा तो तोहदा रहा उसको तो थोड़ा मिलना चाहिए इसको ज़्यादा मिलना चाहिए तो फरमाया नहीं अल्लाह ने हिस्से मुकरर कर दिए हैं ला तदरुन एय्यकुम अखरबलकुम नफ़ा तुम नहीं जानते कि कौन ज़्यादा नफ़े के एतबार से माँ बाप का कौन ज़्यादा नफ़ा उठा सकता है किसने ज़्यादा नफ़ा पहुँचाया उसकी वजह यह है कि मुमकिन है ज़िंदगी में वो यानी खिदमत ना कर सका किसी वजह की वजह से तो लेकिन मरने के बाद मुमकिन हो बहुत ज़्यादा हिसार सवाब करे वालदे की तरफ़ से उनको ज़्यादा नफ़ा पहुँचाए क्योंकि वालदेन के बारे में ये भी आता है ना अवल तो ज़िंदगी में खिदमत करे खुदा नास्ता किसी की कमी कोताही होगी गलती हो गई माँ बाप को ज़िंदगी में राजी ना रख सका और माँ बाप दुनिया से रुखत हो गए अल्लाह ने अब भी रास्ता खोला है कि वो अपने माँ बाप के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इशार शवाब करें उनकी कबर पर जाए जुम्मे के दिन और फिर उनकी तरफ से सदका ख़ैरात मस्जिद में मदरसे में ग़रीबों में तकसीम करे उनकी तरफ से नफली हज करे नफली उम्र करे नफली सदक़ात करे तो हदीस है अल्लाह ताला, ताला उसको भी फरमा बरदानों में शामिल कर लेते हैं तो माँ बाप को मरने के बाद भी नफ़ा पहुँचाया जा सकता है तो इसलिए विरासत मुकम पूरी तकसीम होगी यानी उसमें कमी बेशी नहीं होगी ये ताला की तरफ से हिस्से से हैं है और आज के जो मसाइल बयान हुए हैं कि मियाँ बीवी की मराश कितनी होगी पहला मसला वालकम निसव मा तर का अजवाज़। कोई आदमी यानी बीवी फौत किसी की उसके पास माल जेवर वग़ैरह थे या कोई जायदाद अपनी जाती थी जैसे बातों का अपने उसकी विरासत में मिलती है तो अब वो फौत होगी बीवी फौत होगी अब खाम इनके यहाँ औलाद भी कोई नहीं थी तो अब क्या होगा खामिंद को आधा हिस्सा मिलेगा अगर औलाद ना हो खामिंद को आधा मिल जाएगा और अगर मरने वाले की औलाद है चाहे इसी खामि से है यानी जो बीबी हुई तो चाहे इसी खामि से है या दूसरे खामि से लेकिन उसकी औलाद है तो फिर चूँकि औलाद का ज़्यादा हक़ बनता है इसलिए खामिद को चौथा हिस्सा मिल जाएगा बाकी औलाद में तकसीम होगा आगे फरमाया अब खामिद फौत हो गया और बीवी मौजूद है तो अब देख रही हैं कि उसकी औलाद है या नहीं बीवी की औलाद चाहे इसी खामे से या पहले खामे से औलाद है या नहीं है अगर औलाद मौजूद है तो बीवी को आठवां हिस्सा मिलेगा चाहे एक बीवी है चाहे कई बीवियाँ हैं तो उनको आठवा मिलेगा कई बीवियाँ हैं तो आठवें में वो शरीक होंगी और अगर औलाद नहीं है या नाम फ़ोत हुआ औलाद नहीं है तो बीवी को चौथा हिस्सा मिलेगा और बाकी उसके भाइयों में में तकसीम होगा अब जो आखिरी मसला बयान हुआ वो ये है कि एक आदमी फ़ोत हुआ उसका कोई भी नहीं भाई मौजूद हैं और कोई नहीं है निशा भाई हैं बाप की तरफ से या माँ बाप दोनों की तरफ से तो फिर भाइयों में तकसीम होगा कर जैसे औलाद में तकसीम होता है ऐसे बहन भाइयों में तकसीम होगा कि भाइयों को पूरा हिस्सा और बहनों को आधा हिस्सा मिलेगा अगला मसला यह है कि अगर किसी के यानी भाई हैं लेकिन माँ शरीक भाई हैं माँ की तरफ से यानी सगे बहन भाई नहीं है ना उसके यानि बाप की तरफ़ से बल्कि माँ यानी जिस औरत से उसके बाप ने शादी की थी तो उस औरत के पहले खामे से बच्चे थे तो वो माँ शरीक उसके बहन भाई हैं तो अब यह है कि अगर वो दो हैं यानी उसका और कोई नहीं माँ शरीक बहन भाई हैं तो उनको हर एक को छ पे माल को उसके माल को तक़सीम किया जाएगा हर एक को छठा छठा हिस्सा मिलेगा और बाकी उसके जज में असबाद में जाएगा और अगर वो दो से ज़्यादा हैं यानी माँ शरीक बहन भाई जो माँ की तरफ से दो से ज़्यादा हैं तो फिर उस उनको तीसरा हिस्सा उनको मिल जाएगा यानी तीन पर तकसीम किया जाएगा माल को तो तीसरा हिस्सा उन माँ शरीक बहन भाइयों को और बाकी उसके तायों को तो ये फ़रमाया कि ये वसीयत है अल्लाह की तरफ़ से और इसमें किसी को नुकसान न पहुँचाया जाए में अल्लाह ने फरमाया सब को उनको पूरा पूरा हिस्सा दिया जाए ये अल्लाह तरफ़ से वसीयत है और अल्लाह ताला खूब जानते हैं आलिम अल्लाह तूब जानते हैं और हलीम अल्ला बुरबारे हैं बाकी तफसलेंहमदल रबीआलमिनमतफ़िन वसलासल्लम से यम्बिया इबलीम ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهد الناس والجان جميعهم اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله, وآله, وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين Thank you.